إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام اور ہر سننے والی ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں ہر طرح کی تعریف ہر طرح کی بڑائی ہر طرح کی کبریائی عظمت و جلالت کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے اسی طرح میرے بھائیوں ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے جس نے قرآن مجید میں سورہ الرعد میں یہ آیت کا ایک ٹکڑا بیان کیا ہے جسے میں نے مسنون خطبے کے بعد آپ بھائیوں کے سامنے پڑھا ہے آیت یہ ہے وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ اور یقیناً ہم نے آپ سے پہلے رسولوں کو بھیجا ہے وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجٌ وَذُرِّيَّةٌ اور ہم نے وہ سارے رسولوں کی بیویاں بھی ہم نے بنائی اور ان کی ذریت ان کی اولاد ان کی نسل بھی ہم نے چلائی معزز دوستوں پارہ نمبر 13 سورہ الرعد کی آیت کا ایک ٹکڑا ہے یہ پوری آیت نہیں ہے آیت کا ایک ٹکڑا ہے یہ اللہ عز و جل کی طرف سے جواب ہے یہودیوں کو امام قرطبی رحمت اللہ علیہ اپنے تفسیر میں تفسیر قرطبی میں بیان کرتے ہیں اس ایک آیت میں اللہ عز و جل نے دو باتیں ہمیں بیان کی ہیں پہلی بات اللہ تبارک و تعالی نے جواب دیا ہے عربی زبان میں علامہ قرطبی رحمت اللہ علیہ اس طریقے سے لکھتے ہیں ان الیہود عابو بے شک یہودیوں نے عیب لگایا اعتراض کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم الازواج اعتراض یہودیوں کا یہ تھا کہ اس نبی نے شادی کیوں ہے اس نبی نے شادی کیوں کی ہے اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دیواجی زندگی پر اس دیواجی رشتے پر یہودیوں نے عیب لگایا یہودیوں نے اعتراض کیا سوالات اٹھائے اور ان کے الفاظ یہ تھے مَا نَرَى لِهَذَا الرَّجُولِ هَمَّتًا إِلَّا النِّسَاءَ وَالنِّكَاحِ
यह आदमी का दूसरा कोई काम नहीं है सिवाय औरतों से निकाह करने के, सिवाय औरतों से निकाह करने के। फिर उनका एक लफ्ज और भी है, वलौ काना नबिया लशगलहु अम्रुन नबुवा, अगर ये हकीकत में नबी होते। यहूदी कह रहे हैं, कौन कह रहे हैं? यहूदी कह रहे हैं अगर ये हकीकत में नबी होते तो ये सारा वक्त नबुवत के कामों में देते और उसे छोड़कर इस दीवादी जिंदगी की तरफ तवज्जो नहीं देते। देखिए मेरे भाइयों, उस जमाने के यहूदियों ने भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी इस दीवाजी जिंदगी पर, आपकी मैरिड लाइफ पर, आपकी जो शादीशुदा जिंदगी है उस पर उंगलियां उठाई थी। और आज के भी यहूदी और आज के भी नसारा और आज के भी मोतरिजीन हजरत इसी चीज को लेकर एतराज करते हैं। अल्लाह अज्जा वजल जवाब दे रहा है, इस एतराज का जवाब अल्लाह तबारक वताला दे रहा है और दो चीजों में अल्लाह इसका जवाब दे रहा है। पहली चीज, अल्लाह तबारक वताला ये कहता है अगर इस नबी ने निकाह किया है तो एक नबी बता दो इससे पहले, जितने भी नबी गुजरे हैं, जितने भी पैगंबर गुजरे हैं, सब ने निकाह किया है, सारों ने निकाह किया है। इसीलिए अल्लाह का कलाम ये, वलकद अरसलना रसूलन मिन कबलिक, इससे पहले, आपसे पहले जितने रसूलों को हमने भेजा है, वो जालना लहुम अजवाज व दुर्रिया, सबकी बीवियां भी थी और सबके बच्चे भी थे। सुभान अल्लाह, अल्लाह ने जवाब दिया। और खुद तुम्हारे नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, तुम्हारे नबी जिसे बड़ी अहमियत से आज भी यहूदियों के झंडे में जो नशानी है, उनका जो फ्लैग है उसके अंदर जो नशानी है, छह इसका जो तारा है, उनका स्टार जो आता है, जिसको हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की तरफ वो फेरते हैं, डेविड के नाम से उनकी तरफ फेरते हैं, उनकी भी शादी थी। हजरत सुलेमान की भी शादी थी। बाकायदा अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने पहला जवाब दिया, ये खुद ये अल्लाह के नबी ने नहीं बल्कि सारे नबियों ने किया है। और दूसरी बात, इस आयत करीमा में अरबी में वो लफ्ज पढ़ता हूं मैं, इस आयत करीमा में अल्लाह ने क्या कहा है अरबी जबान में, इमाम कुर्तुबी रहमतुल्लाहि अलैह कहते हैं वो हदिल आया, और ये आयत करीमा तदुल्लु अला तरगीब फिन निकाह, तदुल्लु अला तरगीब फिन निकाह, निकाह करने की तरगीब दिलाती है। उम्र हो गई है, अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे अंदर ताकत रखी है, सुभान अल्लाह, तुम निकाह करने के लायक हो, निकाह करने की इस्तेआत तुम्हारे अंदर पाई जाती है। मैं पैर पर खड़ा हो जाऊंगा, मैं खास घर बनाने तक मैं निकाह नहीं करूंगा, परमानेंट काम मिलने तक मैं निकाह नहीं करूंगा। ये सारी चीजें, ये सारे हीले हवाले, ये सारे लोगों को अल्लाह ने इसमें एक बयान किया है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया तरगीब पे निकाह, निकाह करो। क्यों क्यों निकाह करो? अरबी का दूसरा लफ्ज है, ये कहा वहादही सुन्नतुल मुरसलीन, वहादही सुन्नतुल मुरसलीन, ये इमाम कुर्तुबी का लफ्ज है। ये एक नबी की सुन्नत नहीं है, जितने अंबिया गुजरे हैं सारे नबियों की सुन्नत है ये, सुभान अल्लाह, सारे नबियों की सुन्नत है। दो चीजें इसमें पता चली, इस एक आयत के एक टुकड़े में अल्लाह तबारक व ताला ने दो बातें, एक तो जवाब दिया अल्लाह ने, और इंशाअल्लाह तबारक व ताला, मैंने पहले भी कहा है आज दोबारा भी मैं कह रहा हूं, आज अगर कोई मेरे नबी की शख्सियत पर उंगली उठाता है, चाहे वो फ्रांस में उंगली उठाए, चाहे वो हिंदुस्तान में टैनी रोड में उंगली उठाए, चाहे वो फ्रांस में उठाए, चाहे वो टैनी रोड में उंगली उठाए, या दुनिया के किसी चप्पे में उंगली उठाए, हमारी जिम्मेदारी है अखलाक से, अखलाक से, पूरे अदब और एहतराम से, इल्मी जवाब। कौन सा जवाब? इल्मी जवाब, ऐसा जवाब के सामने वाला खामोश हो जाए, ऐसा जवाब देना आज भी हम मुसलमानों की जिम्मेदारी है। उस नबी के लिए जिस नबी ने रात दिन हमारे लिए दुआएं मांगी है, उस नबी के लिए एक इल्मी जवाब देना हमारे नौजवानों का। कैसे कैसे क्लिप बनाते नौजवान, YouTube पर चले जाइए, YouTube के हीरो बने बैठे हैं, हर छोटी चीज पर, खाने पर, पीने पर, डाइट पर, उठने पर, बैठने पर, गाड़ियों पर, सारी चीजों पर क्लिप हैं। मेरे नबी पे जो उंगली उठाता है उसके जवाब में कोई क्लिप है? उसके जवाब में कोई ऐसा जवाब है सुभान अल्लाह जो सामने वाले की बोलती बंद कर दे? ये हमारी जिम्मेदारी है। मौजू मेरा ये नहीं है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत, ये मेरा मौजू नहीं है। मेरा मौजू है दूसरा टुकड़ा, उसका दूसरा टुकड़ा है नबियों की जो सुन्नत है निकाह, ये मेरा मौजू है। पहली बात, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कही ये मेरी भी सुन्नत है, अल निकाह मिन सुन्नती, सुभान अल्लाह, नबियों की सुन्नत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। पारा नंबर 21 सूरह अर-रूम के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने कहा ये जो रिश्ता है, इस दीवाजी रिश्ता, मियां बीवी जो मिलते हैं, ये जो शादियां होती हैं, जो अक्द निकाह होता है, ये मेरी निशानी है। अल्लाह क्या कहता है?
ये मेरी निशानी है। वो मिन आयातिही अन खलक लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजा लितस्कुनु इलैहा वजअल बैनकुम मवद्दतन व रहमा। और अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है, वो मिन आयातिही और उसकी निशानियों में से, अल्लाह तबारक व तआला की निशानियों में से एक निशानी है, अन खलक लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजा, अल्लाह ने तुम्हारे लिए तुम्हारा जोड़ा बनाया है, अल्लाह ने तुम्हारे लिए तुम्हारा जोड़ा बनाया है। सुभान अल्लाह। मेरे भाइयों याद रखो, अच्छा रिश्ता मिलना भी बड़ी बात है, और उससे आगे बढ़कर मैं कहूं अच्छा रिश्ता मिलना भी नसीब की बात है। इसलिए जिनकी शादियां हुई हैं वो अल्लाह से ये दुआ करो, अल्लाह तबारक व तआला बीवी और बच्चों को आंखों की ठंडक बनाए, और जिनकी नहीं हुई है वो ये दुआ करें अल्लाह तबारक व तआला ऐसी बीवी हमें अता फरमाए जो हमारी आंखों की ठंडक बने, हमारे लिए ये दुनिया अच्छी बने, ऐसी दुआ आप अल्लाह से मांगो। इसलिए कि होने के बाद अगर गड़बड़ी हो जाती है तो फिर रिश्तों की क्या हालत होती है ये बताने की मुझे आपको इंशाल्लाह जरूरत नहीं है। कुरान की आयत है, अल्लाह कहता है रिश्ता अल्लाह की निशानी है। मान के चलिए मेरे भाई, किसी को मालूम भी नहीं इस लड़की से मेरा निकाह होगा, कोई जानता भी नहीं है, और मेरा यह मानना है अगर रिश्ते बाजार में बिकते तो मालदार सारे अच्छे रिश्ते खरीद लेते, गरीब को एक भी अच्छा रिश्ता नहीं मिलता। अगर रिश्ते बाजार में खरीदे जाते, अगर पैसों से रिश्ते बिकते, पैसों में रिश्ते अगर बिकते, अच्छे रिश्ते, ये मालदार सारी बुकिंग एडवांस में कर लेते और किसी गरीब को एक भी अच्छा रिश्ता नहीं मिलता। रिश्ता बहुत बड़ी चीज है, बहुत बड़ी चीज है, और जो सही शादी का रिश्ता मिल जाना और सही जिंदगी चलना, अल्लाह कहता है ये मेरी निशानी है। आयत के दूसरे टुकड़े में अल्लाह का लफ्ज है शादी का एक मकसद है, इस दिवाजी जिंदगी का एक मकसद है। सुभान अल्लाह। और मकसद क्या है? लितस्कुनु इलैहा वजअल बैनकुम मवद्दतन व रहमा। तीन लफ्ज है अल्लाह तबारक व तआला के। लितस्कुनु इलैहा, सुकून हो जिंदगी में। पहला लफ्ज क्या है? जिंदगी में सुकून हो, ताकि मर्द को औरत से सुकून मिले, हर तरीके का सुकून। लितस्कुनु इलैहा वजअल बैनकुम मवद्दतन व रहमा। और अल्लाह का लफ्ज है शादी के बाद, निकाह के बाद अल्लाह तबारक व ताला इन दोनों के बीच में, बैनकुम जो शादीशुदा जोड़ा है उसके बीच में अल्लाह दो चीजें डालता है, एक मवद्दत और दूसरा अल्लाह का लफ्ज है रहमत। कितनी चीजें? एक मवद्दत और दूसरी चीज रहमत। वजअल बैनकुम मवद्दतन व रहमा। एक अजनबी लड़की निकाह होने के बाद अल्लाह तबारक व ताला उसके दुख में, उसके दर्द में, उसकी खुशी में एक ऐसा अल्लाह ताला ताल्लुक कायम कर देता है, उसका दुख इसका दुख है, उसका दर्द इसका दर्द है, उसकी खुशी इसकी खुशी है, उसके आयब इसके आयब हैं, उसकी इज्जत इसकी इज्जत है, यह ताल्लुक अल्लाह खुद पैदा करता है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, कितनी बड़ी बात है, ये अल्लाह खुद डालता है। वो जाला बैनकुम मवद्दतन व रहमा। शौहर अगर परेशान बैठा है, बोल भी नहीं रहा है, मगर पेशानी से इजहार होता है, चेहरे से इजहार होता है कि मेरे शौहर परेशान बैठे हैं, बीवी वो होती है उसके चेहरे को देखकर अंदाजा लगा लेती है और परेशानी का हल निकालने की कोशिश करती है। जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान बैठे हैं, परेशान बैठे हैं, कपकपी तारी है, बदन कांप रहा है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसीने में शराबो रहे, हजरत खतीजा रदी अल्लाह तआला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करती है क्या वजह है परेशानी की, परेशानी बयान करते हैं, गारे हिरा का वाकिया बयान करते हैं। अम्मा खतीजा रदी अल्लाह तआला अन्हा जो अल्फाज कहती हैं, इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैहि ने उन अल्फाज को सही बुखारी में रखा है, अल्लाह आपको जाया नहीं करेगा, अल्लाह आपको जाया नहीं करेगा। लफ्ज पहला लफ्ज बीवी का शौहर के लिए, अल्लाह आपको जाया नहीं करेगा, आप अच्छे आदमी हैं, आप नेक आदमी हैं, आप फला काम करते हैं, मेहमान नवाजी करते हैं, गरीबों की मदद करते हैं, मुसाफिरों की बड़ी लंबी फहरिस्त इमाम बुखारी ने तस्किरा किया है। ये शौहर और बीवी का ताल्लुक कुरानी मजीद में अल्लाह ने बयान फरमाया, पहले ये अल्लाह के रसूल की सुन्नत, ये नबियों की सुन्नत, और दूसरी बात ये अल्लाह तबारक व ताला की एक अजीम निशानी है और उसका मकसद अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व ताला ने बयान फरमा दिया है। तीसरी चीज मेरे भाई, शादी की अहमियत के ताल्लुक से सही बुखारी किताब उन निकाह की आयत करीमा है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, या माशर शबाब, नाम लेकर, नाम लेकर ए नौजवानों। कैसा है तस्किरा? मैं तो हमेशा बोलता हूं ये लफ्ज, अल्लाह के रसूल कैसा, या माशर शबाब, ए नौजवानों, या माशर शबाब, मन इस्तता मिनकुम अल्बा,
तुम्हारे अंदर जिसके तुम्हारे में जिसके अंदर भी बा की ताकत है, किसकी? ये अल्लाह के रसूल का लफ्ज है अल बा, इसकी बड़ी लंबी तफसीर है, ये एक लफ्ज की बड़ी लंबी शरह है। तुम में से जो भी बा की ताकत रखता है, उलमा इकराम ने उर्दू जबान में मुख्तसर ये कहा है, शादी की जो ताकत रखता है, शादी करने की ताकत रखता है, माल के एतबार से हो या जिस्म के एतबार से हो, दोनों एतबार से जो भी नौजवान शादी की ताकत रखता है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं फल तज़व्वुज, शादी कर लो, कर लो शादी, ताखीर मत करो। माँ बाप से भी मैं कहता हूं, जी हाँ, बड़े भाई हैं 10 साल का फर्क है, छोटी बहन है, इसकी शादी होने तक इसकी नहीं करेंगे हम, यह हकीकत है। मिंबरे रसूल पर खड़े होकर झूठ नहीं बोला जाता, ये झूठ नहीं हकीकत है, सुभान अल्लाह। बड़ा भाई है 10 साल का फर्क है और डर माँ बाप को ये लगा हुआ है, इसकी शादी करेंगे तो ये छोड़ के चला जाएगा, फिर उसके बाद कौन देखेगा? रज़ाक तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल है, रज़ाक तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल है, पालने वाला अल्लाह तबारक व तआला है। तवक्कुल अल्लाह की जात पर कीजिए, बड़े भाइयों पर नहीं, बड़े बच्चों पर नहीं, माँ बाप से कह रहा हूँ वक्त पर शादी करवाइए, फल तज़व्वुज, शादी कर लो। शादी करेंगे तो क्या फायदा होगा? अल्लाह के नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कितनी बड़ी बात है, फइन्नहु अगज़्ज़ु लिल्बसर व अहसनु लिल्फरज, बहुत बड़ी बात है, शादी करो वक्त पर, निगाह हिफाजत में आएगी, निगाह सही हो जाएगी, आंख पाक हो जाएगी, सुभान अल्लाह। अगज़्ज़ु लिल्बसर, औरत को देखोगे तो सही निगाह से देखोगे, आप समझ सकते हैं ये नबी का लफ्ज है। अगज़्ज़ु लिल्बसर, आंख नीचे रखने पर शादी कर लो, तुम्हारी आंख की हिफाजत होगी। दूसरा लफ्ज नबी का है अहसनु लिल्फरज, तुम्हारी शर्मगाह भी महफूज हो जाएगी। अल्लाह अकबर, गुनाह से बच जाओगे, आंख के गुनाह से बच जाओगे, शर्मगाह के गुनाह से बच जाओगे। अहसनु लिल्फरज व मन लम यस्तति, और जिसके पास ताकत नहीं है, माल नहीं है, पैसा नहीं है, जिस्मानी तौर पर वो कमजोर है, फइन लम यस्तफ मन लम यस्तति फअलैहि बिस्सौम, तो वह कसरत से रोजा रखे, क्या करे वो? कसरत से रोजा रखे, फअलैहि बिस्सौम फइन्नहु लहू विजा, ये अल्लाह के रसूल का लफ्ज है, ये रोजा तुम्हारे लिए ढाल का काम करेगा, क्या करेगा? ढाल का काम करेगा, तुम्हारी आंख को रोजा बचाएगा, तुम्हारी शर्मगाह की रोजा हिफाजत करेगा। ढाल, जिस तरीके से ढाल तुम्हें बचाती है, कोई मामूली बात नहीं बोल रहा हूं, अकेले में इंटरनेट देखने वाले लोग अच्छे से समझ सकते हैं, अकेले में इंटरनेट में बैठकर शादी से पहले गारत होने वाले नौजवान, गारत होने वाले नौजवान और शादी के बाद इलाजों के चक्कर लगाने वाले नौजवान, आप सुन लीजिए, अगर ताकत है तो निकाह कर लीजिए, अगर ताकत नहीं है निकाह करने की, रोजा रखिए, कोई बात मेरे नबी की कमजोर नहीं है, कोई बात ऐसी नहीं है जिससे हमारी जिंदगी का कोई गहरा ताल्लुक उस बात से छुपा हुआ नहीं हो। एक और हदीस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, ये बड़े बड़े लोगों के लिए, बहुत लोग सोचते हैं अच्छा रिश्ता है, ये रिश्ता नहीं इससे अच्छा आएगा, ये नहीं इससे बेहतर रिश्ता आएगा, ठुकराते रहते हैं, ठुकराते रहते हैं, और ठुकराने का बड़ा अनोखा अंदाज है, बड़ा निराला अंदाज है। क्या निराला अंदाज है? हम 2 साल तक नहीं देंगे, हम 2 साल तक नहीं देंगे, यानी एक तरीका है बोलने का कि हम नहीं देंगे, हम दाढ़ी वाले को नहीं देंगे। हाँ, ये मिंबर है तो गवाह रहना, कयामत के रोज मेरे लिए तो गवाही देना। कितनी लड़कियों ने कहा है कि हम दाढ़ी वाले को, माँ बाप कहते हैं हम दाढ़ी वाले को नहीं देंगे, हम फलां को नहीं देंगे, हम फलां को नहीं देंगे, सुभान अल्लाह। ऐसे सभी लोगों के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये हदीस बयान करते हैं, सुभान अल्लाह। रावी हदीस हजरत अनस इब्ने मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु, नहीं, रावी हदीस दूसरे सहाबी हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लफ्ज है, इज़ा खतबा अहदुकुम, अगर कोई आदमी तुम्हारे घर में आकर रिश्ता पेश करता है, इज़ा खतबा अहदुकुम, कैसा आदमी, मन तरज़ून दीनहु व खुलुकहु, दो बातें हैं हदीस में, जिसका दीन तुम्हें पसंद हो, हाँ ठीक है, ये तौहीद वाला है, क्या लफ्ज, क्या देखना है, क्या देखना है, ये सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, 2 लाख रुपए कमाता है, 2 लाख रुपए कमाता, चलो चलो पहले दे दो, जी हाँ। अल्लाह के रसूल कह रहे हैं मन तरज़ून दीनहु, उसका दीन तुम्हें पसंद है, क्या माना है दीन का, क्या माना है, इसका खास घर है क्या, आरटी नगर में है क्या, फिरजा टाउन में है क्या, जितने भी टाउन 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 है बेंगलोर में, बेंसन टाउन, फिरजा टाउन, ये टाउन वो टाउन, कहीं है क्या इसका घर, है तो पहले दे दो, गर्चे की ये दरगाह वाला हो, गर्चे की ये बिदाती हो, गर्चे की ये मुशरिक हो, उठाकर अपनी बच्ची को दे दो और जिंदगी भर उसकी जिंदगी को जहन्नम बना दो। हैं ऐसे लोग, देखते इतना ही है, कमाता कितना है,
कमाता कितना है, खानदान कैसा है, अगर इसका बाप मर गया तो दौलत कितनी आएगी इसे, इसका बाप, मैं एक बात भी गलत नहीं कह रहा हूं, सारी बातें वो हैं जो मुआशरे में पाई जाती हैं, जो सोसाइटी में पाई जाती हैं। अल्लाह के रसूल का फरमान क्या है, मंतरजून दीनहू व खुलुकहू, दो चीजें देखनी हैं। मालदार हजरत आपसे कह रहा हूं, दो चीजें अल्लाह के रसूल कहते हैं, उसका दीन देखो, उसकी अखलाक देखो। अल्लाह अकबर, उसके अखलाक देखो। ये अपनी मां की इज्जत करता है नहीं करता है, ये अपने बहनों की इज्जत करता है नहीं करता है, अपने खानदान में रिश्तों को निभाता है कि नहीं निभाता है, ये कैसे बुजुर्गों से बात करता है, इसके उठने का तरीका, बैठने का तरीका, इसके दोस्त और अहबाब कैसे हैं, ये कहां खड़ा रहता है, कहां बैठता है, कहां उठता है, ये देखने की चीज है जो नबी ने कही है। मंतरजून दीनहू व खुलुकहू, दो चीजें, उसका दीन तुम्हें पसंद आ गया, उसके अखलाक के बारे में आप मस्जिद में पूछे, चार मुसल्लियों ने गवाही दी, इमाम ने गवाही दी, हाँ इसके अखलाक अच्छे हैं, ये कभी फजर की नमाज नहीं छोड़ता है, सुभान अल्लाह, कभी फजर नहीं छोड़ता है, अखलाक अच्छे हैं। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, फज़व्विजू, ऐसा लड़का अगर आता है तो निकाह करके दे दो, फज़व्विजू, निकाह करके दे दो, सुभान अल्लाह, अगर नहीं निकाह करोगे तो क्या होगा, इल्ला तफालू तकुन फितनतुन फिल अर्दी व फसादुन आरीद, कि अल्लाह के रसूल के अल्फाज हैं, अगर ऐसा नहीं करोगे, अगर ऐसा नहीं करोगे तो फितना होगा और बड़ा फसाद बरपा होगा। सुभान अल्लाह, रिश्ते जो आज टूट रहे हैं, आज जो रिश्ते टूट रहे हैं, इस दिवाजी जिंदगी की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। जाइए जरा देखिए, कहां ज्यादा दूर नहीं, गोविंदपुर को जाइए, अरबी कॉलेज के पास जाइए, लड़का लड़की के पीछे खड़ा हुआ है, मेरे से खुला मत लो, मेरे से खुला मत लो, हमारे दो बच्चे हैं, बच्चों का क्या होगा, लड़की कहती है जरा भी नहीं मानूंगी, मैं अम्मन सी, ये क्या क्या कहते हैं, सॉफ्टवेयर कंपनी में काम करती हूं, मैं बच्चों को पाल लूंगी, जरा बर्दाश्त नहीं है, जरा भी बर्दाश्त नहीं होता लड़कियों में, और ना लड़कों में बर्दाश्त होता है, ना लड़कियों में बर्दाश्त होता है, हजारों केसेस, सौओं में नहीं, सौओं में नहीं कह रहा हूं, हजारों केसेस कमिश्नर ऑफिस में पड़े हुए हैं, हजारों केसेस कोर्ट में पड़े हुए हैं, हजारों केसेस सबीलुर रशाद में पड़े हुए हैं, हजारों केसेस फातिमा लेवट के अंदर पड़े हुए हैं, जाकर देख लो आप, जाके देखो, जाकर देखो, थोड़ी थोड़ी बातों पर रिश्तों की धज्जियां, यही नबी ने कहा, सही लड़के का इंतखाब नहीं करोगे तो चलेगी नहीं शादी, ये शादी नहीं चलेगी, दोनों खानदानों में फसाद होगा, हो रहा नहीं हो रहा है, हो रहा नहीं हो रहा है, सुभान अल्लाह, भाई बहन को देता है, बहन भाई को बच्ची देता है, दोनों खानदानों में लड़ाइयां झगड़े, आपने इसको नहीं देखा, आपने दीन को नहीं देखा, तो ये तो होना ही था मेरे भाई, ये तो होना ही था। रिश्ते की अहमियत के बारे में एक दो हदीसें बोलूं, उसके बाद इस रिश्ते को बचाने का तरीका क्या है, कैसे इस रिश्ते को बचाया जाए, बेशुमार मसाइल हैं, उन मसाइल में ये भी एक बड़ा मसला है मेरे भाई, बहुत बड़ा मसला है, मेरी आंख रोती है, मेरी आंख रोती है उन बच्चों को देखकर जहां बाप अलग है और मां अलग है, वो पांच साल के बच्चे का क्या कसूर है, वो पांच साल के बच्चे का कसूर क्या है, तू भी पढ़ लिया और तू भी पढ़ ली, तू भी पढ़ा लिखा है, यू आर वेल एजुकेटेड, मैं कहूंगा तुम जाहिल हो, तुम एजुकेटेड नहीं हो, जाहिल निभा लेते हैं, पढ़े लिखे नहीं निभा रहे आज, खास तौर से एमएनसी कंपनी के लोग, कुछ होंगे 5% 10% होंगे, मगर मेजॉरिटी नहीं निभा रही है, बर्दाश्त की ताकत नहीं है। मेरे नबी ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सही बुखारी की हदीस है, अल्लाह के रसूल कहते हैं वो झूठ झूठ नहीं है जो मियां बीवी को मिलाने के लिए बोला जाए। अल्लाहु अकबर, इस रिश्ते की इतनी अहमियत, इस रिश्ते की इतनी अहमियत है, इस दिवाजे रिश्ते की, सही बुखारी की हदीस है सुभान अल्लाह, और इमाम मुस्लिम ने भी इसको रिवायत किया है, अल्लाह के रसूल कहते हैं लैसल कज़्ज़ब अल्लज़ी युस्लिहु बैनन नास फयन्मी खैरन औ यकूल खैरन, वो झूठ झूठ नहीं है, वो आदमी झूठा नहीं है, नबी कहते हैं जो लोगों को मिलाने के लिए झूठ बोलता है। अब लोगों को बोले तो आप समझेंगे, सारे लोग आ जाएंगे, खुद हदीस में ये भी लफ्ज है, वो हदीसुर रजुली रजुली इमरातहु, मियां बीवी को मिलाने के लिए, साफ अल्लाह के नबी ने कह दिया, अगर शौहर और बीवी जुदा हो गए हैं, अगर मिलाने के लिए झूठ भी कहा जाए, अल्लाह के रसूल कहते हैं वो झूठ झूठ नहीं है, और साथ में नबी ने ये भी कह दिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सही मुस्लिम की हदीस है, अल्लाह ताला हमें इससे बचाए।
अल्लाह ताला हमें इससे बचाए। मैं इसके टुकड़े तुम्हारे सामने पढ़ देता हूँ। अन जाबिर अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इमाम जाबिर हजरत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं, इन शैतान यदा अरशहु अलल मा, शैतान अपनी कुर्सी अपना अर्श पानी पे बिछाता है। कहाँ कहाँ बिछाता है? पानी पे, झील पे। जाने वालों आपसे कह रहा हूँ, चारों तरफ झील है, बीच में जरा पानी है, घूमने की जगह ना, जाने से पहले दुआ पढ़ लिया करो, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मास्मिहि शयउन फिल अर्ज़ी वला फिस्समा वा हुवस समीउल अलीम, वरना वहां से कुछ साथ में लेकर आ जाओगे। एक ऐसे मेहमान को लेकर आ जाओगे जो तुम्हें बड़ा परेशान करेगा और आसानी से जाएगा भी नहीं, आसानी से जाएगा भी नहीं। यदा अरशहु अलल मा, अपना अर्श पानी पे डालता है, थुम्मा यबअथु सराया, फिर अपने चेलों को भेजता है, सराया अपनी फौज को भेजता है, सराया। और जब वापस आते हैं, आप ये हदीस को जानते हैं, मगर हदीस इतनी बड़ी है, सही मुस्लिम इमाम मुस्लिम ने इसको रिवायत किया है, एक एक शैतान का चेला आकर एक एक बात, मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया। आखिरी जो हदीस का टुकड़ा है, वक्त खत्म हो चुका है, वो टुकड़ा तुम्हारे सामने पढ़ता हूं। ये उसमें से वो भी है, उसका चेला, मा तरक्तुहु हत्ता फर्रक्तु बैनहु व बैन अहलिही, मैंने छोड़ा नहीं उसे मियां बीवी को, और गुस्सा दिलाया और गुस्सा दिलाया और गुस्सा दिलाया, इतना गुस्सा दिला दिया कि उसने गुस्से में आकर अपनी बीवी को तलाक पुकार दिया। सुभानअल्लाह, मैंने छोड़ा नहीं इन दोनों को, यहां तक कि मैंने आदमी और उसके घर वालों के बीच में मैंने फर्क डाल दिया, मैंने जुदाई डाल दी। कैसे जुदाई होगी? या तो तलाक से होगी या तो खुला से होगी, छोड़ने से जुदाई होगी। शैतान क्या करेगा? इबलीस, तीन लफ्ज हैं हदीस में, फयुकर्रिबुहु, उसको करीब बुलाएगा, तू सामने आ। ये काम जिसने किया है, मियां बीवी को जिसने अलग करवाया है, फयुकर्रिबुहु व युदनीहि व यल्तज़िमुहु, कुछ लोग भी वो काम करते हैं जो शैतान करता है, इंसानों में भी कुछ शैतान हैं ऐसे जो शैतान की पूरी मेहनत ये कर देते हैं, और जोड़ने को अगर भेजा जाए तोड़ के लेकर आते हैं, तोड़कर और जानबूझकर तोड़ते हैं। अल्लाह से डरना चाहिए, अल्लाह से डरना चाहिए। फयुदनी, उसको करीब करता है, वो यल्तज़िमुहु, और अपने गले से लगाता है इबलीस उसको, उस चेले को अपने गले से लगाता है, और उसको ये लफ्ज कहता है निअम अंता, सबसे अच्छा काम तूने किया है। ये दो हदीसें हमारे सामने रख लीजिए। इस दिवाजी रिश्ते की अहमियत क्या है, कितनी फजीलत है, ये जुमा का जो अक्सर वक्त है मैंने इसमें लगाया है, इसको हमें बचाने की कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह से दुआ कीजिए, अल्लाह ताला हमारे इस दिवाजी रिश्तों में अल्लाह मोहब्बत और उल्फत पैदा फरमाए, और जो टूट रहे हैं अल्लाह उन्हें समझ अता फरमाए, अल्लाह उनके रिश्तों में भी अल्लाह तबारक व ताला उल्फत और मोहब्बत अल्लाह पैदा फरमाए। दो बातें हैं उसके साथ ये मुख्तसर जुमा इंशाअल्लाह ताला मैं खत्म करना मुनासिब समझता हूँ। कैसे ये रिश्ता बचेगा? अल्लाह के रसूल ने इसके बारे में कुछ कहा है कि ऐसा करेंगे तो रिश्ते बचेंगे, या अल्लाह के नबी ने कुछ भी नहीं कहा है? नबी ने कहा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उससे पहले सूरह बकरा की आयत का एक टुकड़ा, हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन, मियां बीवी के लिए अल्लाह ने यह लफ्ज कहा है, तुम उसका लिबास हो और यह तुम्हारा लिबास है, मर्द औरत का लिबास और औरत मर्द का लिबास है। आप जानते हैं लिबास और जिस्म के बीच में कोई चीज आड़े नहीं आती है, सबसे करीब जो होता है आदमी के उसका लिबास है। अल्लाहु अकबर, क्या लफ्ज अल्लाह ने इस्तेमाल फरमाया। जैसे लिबास और जिस्म के बीच में कोई हाइल नहीं होती कोई चीज, मियां बीवी का ये ताल्लुक होना चाहिए। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। दूसरा लफ्ज उसी में उलमा कहते हैं, लिबास सारे आयबों को छुपा देता है। ऐसा शौहर के आयबों को बीवी छुपाए और बीवी के आयबों को शौहर छुपाए, शादी होकर एक महीना नहीं हुए सबके सामने आकर बैठ गए, यह ऐसा करती है, यह ऐसा करती है, यह ऐसा करती है। और उसी तरीके से अगर बीवी भी जाकर अपने माँ बाप के घर में इसके आयबों को बयान करेंगी तो यह रिश्ता बाकी नहीं रहेगा, यहां से कमजोर हो जाएगा। पहली ईंट तुमने कमजोर कर दी है। एक दूसरे की इज्जत को अपनी इज्जत समझें, यह अल्लाह के कलाम है। उसकी मुख्तसर तफसीर इकबाल किलानी साहब ने अपनी तफसीर में तैसीरुल कुरान के अंदर चार लफ्जों में से दो मैंने तुम्हारे सामने कहे। उसके बाद एक दो हदीसें आप लोगों के सामने हमारे लिए अल्लाह के रसूल ने कही, और एक दो हदीसें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों से कही हैं। ये दो हदीसों पर इस जुमा का हम इंशाअल्लाह इख्तिताम करते हैं। पहली बात याद रखें, अल्लाह के नबी फरमाते हैं, अकमलुल मुमिनीना ईमानन अहसनुहुम खुल्का, अकमलुल मुमिनीना ईमानन, सबसे ज्यादा मजबूत मोमिन कौन है? हां भाई, इसका ईमान सबसे मजबूत है, कौन है? बड़ी दाढ़ी हो, अल्हम्दुलिल्लाह दाढ़ी की अपनी अहमियत है,
इसका मतलब मैं उसका मजाक नहीं उड़ा रहा हूं, बड़ा लंबा सा छुपा हो, बात करे तो नरमी से राल टपकता हो, इतना नरम गुफ्तगू करता हो। नबी कहता ऐसा नहीं है, सबसे कामिल मोमिन वो है जिसके अखलाक सबसे अच्छे हैं। बाद में हदीस का एक टुकड़ा भी है, पढ़ूंगा, तिर्मिजी की हदीस है, बाहर के लोगों से अखलाक बड़े अच्छे हैं, घर में जब आदमी आता है तो टाइगर है, घर में जनाब टाइगर शेर हैं, और कुछ जगह उल्टा भी है, वो जरा कम है वो। जी हाँ, घर में शेर हैं, बच्चे चूहों की तरह दिबक कर बैठ जाएं कहीं जाकर, शौहर बीवी को हक देता ही नहीं है जो उसे देना चाहिए, अल्लाहु अकबर, बाहर अखलाक अच्छे हैं, क्या ये आदमी ऐसा करेगा? अल्लाह की कसम कह रहा हूं, ऐसे लोग हैं हमारी मस्जिदों में, ऐसे लोग हैं हमारी मस्जिदों में, उनके ताल्लुक से आता है जानवरों से बदतर मारते हैं अपनी बीवियों को, हाथ नहीं पैर नहीं कुछ भी नहीं देखते हैं, जानवरों से बदतर पीटते हैं अपनी बीवियों को। नबी ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खैरुकुम खैरुकुम लि अहलिही व अना खैरुकुम लि अहली, सुभान अल्लाह, सबसे बेहतरीन तुम में वो है जो अपने घर वालों के साथ बेहतर है, और मैं मेरे घर वालों के साथ सबसे बेहतर हूं। अगर तुम्हारा मुआमला तुम्हारी बीवी के साथ अच्छा नहीं है तो तुम बद अखलाक हो, तुम बद अखलाक हो, तुम्हारे अखलाक अच्छे नहीं हैं, तुम आलिम हो, तुम एजुकेटेड हो, तुम पढ़े लिखे हो, तुम फला कोई भी हो, अगर बीवी तुम्हारी तुम्हारे से खुश नहीं है तो नबी फरमाते हैं तुम्हारे अखलाक अच्छे नहीं हैं, अच्छे नहीं हैं। बीवियों को खुश रखने की कोशिश करें, कंधे पे सर रखकर, ये भी तो हदीस है, इस पर भी अमल करो ना, कंधे पे सर रखकर। अम्मा आयशा से नबी कहते हैं, हजरत आयशा ने कहा मुझे देखना है वो जो तलवारबाजी होती है, तलवार की जो लड़ाई होती है, हबशी लोग जो मश्क करते हैं मस्जिद नबवी के सहन में, मुझे देखना है। अल्लाह के रसूल कंधे पे रखते हैं सर और दिखाते हैं, खुद नबी पूछते हैं बस हो गया, अभी और देखना चाहती हो? नहीं बस हो गया। जब उस वक्त तक अल्लाह के नबी ये इमामुल अंबिया हैं, और कभी कभी अल्लाह के रसूल सल्लम सफर में जाते हैं बीवी को लेकर, दोनों आपस में रनिंग रेस कर रहे हैं, बुखारी की हदीस है, सही बुखारी की हदीस है, एक मर्तबा नबी हार गए, अम्मा आयशा जीत गई रजी अल्लाह होता पहली बार, दूसरी मर्तबा अल्लाह के रसूल जीत गए, अम्मा आयशा हार गई। तो नबी ने अरबी में ये लफ्ज का जालिका भी तिलका, ये तलब्स याद करके जाओ यहां से काम आएगा अरबी का, जालिका भी तिलका ये उसका बदला है, क्या ताल्लुक है, अल्लाह अकबर, क्या ताल्लुक है, जालिका भी तिलका, मैं इमामुल अंबिया हूं, मुझे अल्लाह ने नबियों का इमाम बनाया है, मैं कैसे ये काम करूं, मैं नहीं मेरे भाई, नहीं अल्लाह के लिए नहीं, ये बनने की हमें जरूरत है। और एक हदीस हमारे लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई, वक्त नहीं है, मुख्तसर जुमा का वक्त होता है, इसलिए मैं मेरी बात खत्म करता हूं। मुआविया अल कुशेरी, ये आखिरी हदीस मैंने नोट की है हमारे लिए, उससे पहले मैं बहनों के लिए भी एक लफ्ज बता दूंगा, औरतों के लिए, यहां औरतें नहीं हैं इसलिए मैंने पहले ही कहा, जो भी बहन तक मेरी ये बात पहुंचे मैं आपसे ये लफ्ज कह रहा हूं, गौर से सुनो इंशाल्लाह तबारक व तआला। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाती हैं, हदीस सही हदीस है, मुस्नद अहमद के अंदर हदीस है, फंजूरी अईना अंति मिन, हर औरत ये लफ्ज पर गौर करे, अल्लाह के रसूल हर औरत से कह रहे हैं, औरत गौर करे मेरा मुआमला मेरे शौहर के साथ कैसा है, कौन गौर करे, औरत गौर करे मेरा मामला मेरे शौहर के साथ कैसा है, सुभान अल्लाह। और उसके बाद का लफ्ज है फइन्नमा हुआ जन्नतु की व नारु की, फइन्नमा हुआ जन्नतु की व नारु की, औरत की जन्नत भी शौहर है और औरत की जहन्नम भी शौहर है, सुभान अल्लाह। पढ़ी लिखी औरतों के लिए इतना बस है, समझदार औरतों के लिए इतना बस है, सुभान अल्लाह। बहुत सारी बातें हैं इसके ताल्लुक से जो नबी ने कही हैं। इस हदीस पर इस जुमा को हम खत्म करते हैं इंशाअल्लाह तबारक व ताला, उससे पहले एक अहम हदीस मैंने नोट की है वो बताकर उस पर हम इंशाअल्लाह खत्म करते हैं। बहुत सारी औरतें मुत्तकी हैं, मरकजें चलाती हैं, मरकज चलाती हैं, बड़े बड़े मरकजें चलाती हैं, मगर शौहरों के ताल्लुक से वो सही नहीं है। मैं उन सारी औरतों के लिए हदीस अतरगीब और तरहीब की हदीस है, ये हदीस मैं कहूंगा, इसना नीला तुजाविजु सलातुहुमा, शेख अल्बानी ने इस हदीस को सही कहा है, शेख अल्बानी ने इस हदीस को सही कहा है, दो लोग ऐसे हैं दुनिया में उनकी नमाज सर के ऊपर नहीं जाती, वो हाफिजा हो, वो आलिमा हो, वो कोई भी हो, वो डॉक्टर हो, वो MBBS हो, वो कोई भी हो,
سنیں غور سے. اثنانی لا تجاوز صلاتهما رؤوسهما, دو لوگ ایسے ہیں دنیا میں ان کی نماز ان کے سر کے اوپر نہیں جاتی. سبحان اللہ. پہلا آدمی کون ہے؟ عبد ابق, عبد ابق, ایسا غلام جو بھاگ کر چلا گیا اپنے آقا کو چھوڑ کر. آج غلامی کا دور نہیں ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کہا دور تھا وہ غلام جو بھاگ کر چلا گیا ہے. دوسرا کون؟ وامرأت عصت زوجہا, وامرأت عصت زوجہا, سبحان اللہ, ایسی عورت جو اپنے شوہر کی ہمیشہ نافرمانی کرتی ہے اس کی نماز اس کے سر کے اوپر نہیں جائے گی. سبحان اللہ. تم متقیہ ہو, تم حاجہ ہو, تم حج کرنے والی ہو, تم فلاں کوئی بھی ہو, اس حدیث کو ذہن میں رکھ لو, اگر نماز قبول ہونا ہے تو تمہیں شوہر کی اطاعت کرنی پڑے گی. اور جو آخری حدیث میں نے اس جمعہ کے لیے نوٹ کیا ہے, پتہ نہیں کتنی سو مرتبہ اس حدیث کو میں نے نکاح میں کہا ہے, کتنی سو مرتبہ, میں دسیوں میں نہیں کہہ رہا ہوں, سووں مرتبہ اس حدیث کو میں نے نکاح میں کہا ہے. اور یہ حدیث اتفاق سے مسند احمد میں ہے, ابو داؤد میں ہے, ابن ماجہ میں ہے, صحیح الترغیب و ترہیب کے اندر ہے, اور حدیث 100% صحیح حدیث ہے. سبحان اللہ. حدیث کے راوی ہیں, اللہ اس پر ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. معاویہ القشری حدیث کے راوی ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, ان تطعمہا, انہوں نے اللہ کے نبی سے سوال کیا تھا بیوی کا شوہر پر کیا حق ہے, مردوں کے لیے ہے, بیوی کا شوہر پر کیا حق ہے. نبی نے یہ کہا, ان تطعمہا اذا طعمت, معذرت کے ساتھ پانچ منٹ میرے زیادہ ہو رہے ہیں, معذرت کے ساتھ میں ختم کر لیتا ہوں. ان تطعمہا اذا طعم, جو تم کھاتے ہو اپنی بیوی کو کھلاؤ. دوسرا لفظ, وہ تکسوہا اذا اکتسیت, جو تم پہنتے ہو اپنی طاقت کے مطابق اپنی بیوی کو پہناؤ. سبحان اللہ. تیسرا لفظ, ولا تضرب الوجه, چہرے پہ کبھی مت مارو, چہرے پہ کبھی مت مارو. اے اللہ ہمیں تو اس پر عمل کی توفیق عطا فرما, اے اللہ تو ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرما, نمازی بھی ہیں مگر مارتے بھی ہیں. چوتھا لفظ جو اللہ کے رسول نے فرمایا ہے, ولا تقبح, چار لوگوں کے سامنے اس بچی کو برا بھلا مت بولو. دنیا میں کون ہے جس میں عیب نہیں ہے؟ مجھے ذرا بتائیے, دنیا میں کون ہے جس میں عیب نہیں ہے؟ سبحان اللہ, ساروں میں عیب ہے. اور اس نئی بچی کو لا کر عیب اٹھا اٹھا کے دکھانا, اللہ کے رسول نے منع فرمایا. اور خاص طور سے ایک بات میرے بھائی, ذرا اپنے سینے پہ ہاتھ رکھیے اور سوال کیجئے اپنے آپ سے, اگر کوئی بچی ایک سال ہو گیا, دو سال ہو گئے, تین سال ہو گئے, چار پانچ چھ اولاد نہیں ہو رہی ہیں, اس کا کیا قصور ہے؟ میں پوچھ رہا ہوں ایز اے خطیب, آپ مجھے جواب دیجئے, اس کی کیا غلطی ہے اس میں؟ اللہ نے قرآن مجید میں سورہ شورا میں کہا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ملکیت ہے زمین و آسمان, یخلق ما یشاء, اللہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے, یہاں بولے میں یشاء اناثا, کسی کو صرف لڑکیاں دیتا ہے, وہ یہاں بولے میں یشاء الذکور, کسی کو صرف لڑکے دیتا ہے. اس آیت کے آخری میں ہے, وہ یجعل من یشاء عقیما, اللہ جس کو چاہتا ہے بانجھ بنا دیتا ہے. یہ اس پہ انگلی نہیں ہے, یہ اللہ پر انگلی ہے, یہ اس پہ انگلی نہیں ہے. بچیاں زہر کھانا ہے باقی بس, اتنی تنگ آ جاتی ہیں, آپ ابھی نہیں ابھی نہیں ابھی نہیں, اس کی غلطی کیا ہے میرے بھائی؟ اس نے کیا کہ اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے, قرآن میں اللہ کہہ رہا میں نے بانج بنایا ہے, انگلی اللہ پر اٹھا رہے ہیں آپ. نعوذ باللہ من ذالک. اللہ کے لیے صبر کرے, اللہ کے لیے صبر کرے, اللہ سے دعا کرے. یہ چوتھی بات, آخری بات, ولا تہجر الا فی البیت, اگر کبھی انبن ہو جائے میاں بیوی میں, گھر میں بات رکھ, باہر مت لے کر جا. اللہ سے دعا ہے, اللہ کہنے سے زیادہ سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ طلاق اور خلع جیسے واقعات سے اللہ ہمارے نوجوانوں کی حفاظت فرمائے, اللہ بچیوں کو سمجھ عطا فرمائے, اللہ بچوں کو سمجھ عطا فرمائے, اللہ نوجوان نسل کو اللہ سمجھ عطا فرمائے, اللہ ہمیں برداشت کی توفیق عطا فرمائے, ایک دوسرے کو اللہ ہمیں برداشت کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہر وہ آدمی جو پریشان ہے اللہ اس کی پریشانی کو دور فرمائے, ہر وہ آدمی جو مجبور ہے اللہ ہر مجبور کی مجبوری کو دور فرمائے, اللہ تبارک و تعالی ہر وہ آدمی جو بیمار ہے اللہ اس کو شفاء عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. اس مسجد میں جتنے لوگ بیمار ہیں وہ زیادہ حقدار ہیں, اللہ ان کو شفاء عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. اس مسجد کے علاوہ جو میرے مسلمان بھائی بیمار ہیں, جتنے بیمار ہیں اللہ سب کو شفاء عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. اللہ بڑی چھوٹی ہر بیماری سے اللہ تبارک و تعالی شفاء عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہر مشرک کو اللہ تبارک و تعالی توحید کی دولت عطا فرمائے, اللہ تبارک و تعالی ہر بدعاتی کو اللہ سنت کی دولت عطا فرمائے, اللہ ہر بدعاتی کو
इत्तिबाए सुन्नत की दौलत अता फरमाए। अल्लाह हमें ऐसे अमल की तौफीक दे जिससे अल्लाह राजी हो, वो नबी के तरीके पर हो, उसमें इखलास भी शामिल हो। आमीन। व सल्लल्लाहु अला नबी करीम। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरान المجيد ونفعنا واياكم بالايات والذكر الحكيم انه تعالى جواد كريم ورب حليم।